પોલીસે દસ ફૂટ ઊંડું ખોદ કામ કરાવ્યું પણ ડેડ બોડી ના મળી ત્રણ વર્ષ પહેલા નશીલા પદાર્થનું સેવન કરીને ત્રણ ચાર સગીરો ભેગા મળીને એક એકની હત્યા કરી હતી લાશને જમીનમાં દાટી દેવાની ઘટના પ્રકાશમાં આવી ત્રણ વર્ષ પહેલાની આ ઘટનામાં હાજર એક સગીરે મૃતકના ભાઈને જઈને સમગ્ર ઘટના કહેતા તેણે આ વાત પૂણા પોલીસને જણાવી ત્યારબાદ પોલીસે સ્થળ ઉપર જઈને સતત પાંચ દિવસથી ખોદકામ કરવાનું શરૂ કર્યું છે પરંતુ હજુ સુધી કોઈ સફળતા મળી નથી પ્રકાશ યાદવ હે પ્રકાશ યાદવ હે તો મુજે મેસેજ આયા હતા દિવ્યાંશુ કા કે ભાઈ એસા એસા હે કે વિવેક કે બારે મે વાત કરના હે તો મે ભાઈ અનિલ ભાઈ કો કોલ કિયા અનિલ મેરા દોસ્ત હે तो मैंने उसको कॉल किया तो मैंने बोला भाई विवेक के बारे में कुछ पता चला है तो चलो वो एक लड़का है बुला रहा है मिलने के लिए चलो मिल के आते हैं तो हम मिलने गए उससे तो वो बताया कि भाई दो लोग मिल के मार दिए हैं और वो पता नहीं क्या सच बता रहा है कि नहीं बता रहे वो क्लियर नहीं पता है बट वो बोला कि दो लोग मिल के मार दिए हैं तो मैं डायरेक्ट दीपक भाई को कॉल किया दीपक भाई मेरे पहचान के हैं तो मैं कॉल किया भाई ऐसा ऐसा है और वो बुलाए वो अच्छा आज के चाय के दुकान पे तो वहाँ पे गए वो पूरा बात बताया कि यहाँ ऐसी ऐसी है बात जो हमको बताया था वो दीपक भाई को बताया तो दीपक भाई ने पुलिस स्टेशन लेके गए पूना पुलिस स्टेशन तो पूना पुलिस स्टेशन अपने आप पुना पुलिस वाले भाई काम कर रहे हैं उम्मीद यही है कि भाई हमें इंसाफ मिलेगा और बस ऐसे ही चल रहा है मेरा नाम दीपक गुप्ता है मुझे छब्बीस जनवरी को प्रकाश और अनिल का फोन आया कि ढाई साल पहले जो मेरा भाई गया था वो घर छोड़ के गया नहीं उसको तीन लोगों ने मार दिया है और मार के ज़मीन में दफना दिया है तो मैं वचर चाय के स्टॉल पे बुलाया सबको पूरी जानकारी मुझे जैसे ही सुना मुझे पहले तो शौक़ हुआ फिर मैंने पुनः पुलिसन का संपर्क किया और पुनः पुलिसन जाने के बाद मुझे पुनः पुलिसन का पूरे पूरा सहयोग मिला उन्होंने उसी दिन से जो दो आरोपी थे दूसरे मोनू झा और कुंदन झा उन दोनों को लेके आए इंक्वायरी किया इंक्वायरी के बाद पता चला कि बाईस मई को जब वो चला गया था तो उसी रात को दो ढाई बजे उसको अंदर अंदर में झगड़ा हुआ नशे वसे में हुआ होगा उसको मारा मार के दफना दिया पहले तो बाद में दो या तीन दिन बाद उसका गला अलग करके यहाँ कुएं के पास दफना दिया गया है नाम मेरा नाम अनिल गौड़ है मेरे तो भाई को मार के इसी में उनका सर डाला गया है तो अभी पुलिस अपने काम में लगी है